बंद करो ये लोहे की मादी शरीर, ओहे की मशीनों का दिखावा। अगर असली फौलादी शरीर और अंदरूनी ताकत छोड़ो और अपनी जड़ों की तरफ लौटो। बिल्कुल सही, पुराने जमाने में चक्की चलाना सिर्फ काम नहीं बल्कि सबसे बेहतरीन एक्सरसाइज थी। इससे न केवल शरीर मजबूत होता है बल्कि हमारा मेटाबॉलिज्म भी सुधरते हैं। आज ही जिम का चस्का छोड़ो और घर के देसी कामों में हाथ बंटाओ। ताकत जिम से नहीं, अनुशासन और देसी लाइफस्टाइल से आती है। सब्सक्राइब करें ऐसी ही जानकारियों के लिए।